thank you, Mr. Ray, and obviously thank you, Saiba, for giving this opportunity. The great idea of this particular session was very clear, that because there's so many people who are sitting right now here, jo kahin na kahin small or medium scale in enterprises ko represent karte hain. And what I have seen from last many years in the city of Surat, that organizations bahut sare develop ho rahe hain, startups bahut aa rahe hain, lekin jo sabse bada challenge wo log face karte hain, wo challenge hai unka marketing. So jab aap marketing ki baat karte ho, तो नॉर्मली हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें कौन सा मीडियम चूज करना है. एंड एट द सेम टाइम वी आर ऑल्सो वेरी मच कंसर्न अबाउट द बजट, द कंसर्न अबाउट द सेगमेंटेशन, द कंसर्न अबाउट द टारगेटिंग एंड हाउ टू एग्जीक्यूट इट. सो बिलीव मी, जिस तरीके से मार्केटिंग इतने सालों से चल रहा था, इतना कुछ इन्वॉल्वमेंट नहीं आता था, क्योंकि आपके पास जो मीडिया ऑप्शन अवेलेबल थे वो भी ऐसे थे, खास करके जो ट्रेडिशनल मीडिया होते थे. बट लेटर ऑन the moment we have started seeing the search engine and social media, hamara kuch approach change hone laga. Lekin ye approach change hone ke sath sath jo ek expertise honi chahiye, jo usko samajhne ki ek aadat leni chahiye, wo kahin na kahin humne piche chhod di. So as Saiba said, that how many of you have this website, bahut logon ne haath upar kiya. When she asked ki kitne logon ka social media profile hai, again bahut logon ne haath upar kiya. लेकिन जब उसने पूछा कि कितने लोगों का आपके कंपनी का कोई सोशल मीडिया के ऊपर कोई प्रेजेंस है, तो बहुत कम हाथ ऊपर हुए. नाउ माय फ्यू क्वेश्चंस बिफोर आई प्रोसीड विद माय सेशन फॉर नेक्स्ट 20-25 मिनट्स. आप लोगों की बहुत सारी वेबसाइट्स तो है, लेकिन क्या आपने कभी यह कोशिश की है कि वेन एवर यू आर ट्राइंग टू सर्च इट ऑन द सर्च इंजन गूगल, तो क्या आपकी वेबसाइट आपको पहले दिखती है, कितने लोगों की दिखती है? बट बिलीव मी, यू आर नॉट सर्चिंग विथ योर ब्रांड नेम. अगर मैं आपको कहूं कि यू हैव टू सर्च विद सर्टन कीवर्ड्स, कुछ वर्ड से आपको सर्च करनी है, तो क्या आपको आपकी वेबसाइट दिखती है, हाँ या ना? इफ यस, प्लीज रेज योर हैंड. 1 and 2, 3, 4. ग्रेट. अगर मैं आपको पूछूं कि आपका सोशल मीडिया, जिन्होंने हाथ ऊपर किया था, दिस क्वेश्चन इज ओनली फॉर यू, दैट यू गाइज यू हैव योर सोशल मीडिया कंपनी प्रेजेंस ऑन द डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स लाइक फेसबुक एंड लिंक्डइन एंड ट्विटर एंड गूगल प्लस, सो क्या आप वहां पर एक्टिवली यूज करते हैं, हा या ना? अगेन 3 or 4. माई नेक्स्ट क्वेश्चन कनेक्शन विद द सेम क्वेश्चन, इफ यू आर यूजिंग इट वेरी एक्टिवली, तो क्या आप कन्वर्जन उसमें देखते हैं, क्या आपके कन्वर्जन आते हैं, हा या ना? ओके, अगर आपके कन्वर्जन आते हैं, तो क्या आप इस कन्वर्जन को ट्रैक करते हैं, हा या ना? अगर आप कन्वर्जन को ट्रैक करते हैं, तो क्या ये जो डेटा आपके सामने है, डू यू यूज द सेम डेटा टू क्रिएट द स्ट्रेटेजी, हा या ना? राइट. सो दिस इज द चेन, दिस इज द चेन विच नॉर्मली अ मार्केटर हैज टू फॉलो, एन एंटरप्रेन्योर हैज टू फॉलो, अ बिजनेस पर्सन हैज टू फॉलो. सो एनी ऑर्गेनाइजेशन दे स्टार्ट द मार्केटिंग विद द स्ट्रेटेजी. सो अगर आप स्टार्टअप हो, जो मैं मानता हूं कि यहां पे बैठे बहुत के स्टार्टअप है और नहीं भी है, सो इफ यू आर अ स्टार्टअप कंपनी, तो यू स्टार्ट doing your marketing with strategizing your marketing strategy. This is what we are going to do, this is how we are going to do. ye strategy banate ho because you don't have any backup. aapke paas na hi koi data hai, na hi koi past history hai jisko aap base banakar aap apni strategies ko define kar sakte ho. but over the period of time, as you said that you have your website, aapki social media presence hai, aapke company ki social media presence hai, bahut sare data generate hota hai, you know. so now this is right time after a year maybe, or maybe after 2 years or 3 years, you sit again with your partners. Now you talk again about the strategy. But the best part, ab aapke paas data hai. Now this is the time to refine your strategy. So before data, you were defining the strategy, and after having the data, now you are the refining the strategy. So believe me, jo Bhavin bhai ne kaha tha, ye jo change ki baat hai, yahi change hai digital marketing ke andar ya overall marketing ke andar bhi aata hai. और ये जो ओवरऑल मार्केटिंग होता है, वो कहीं ना कहीं शुरुआत होती है रिफाइनमेंट से. हमारा प्रॉब्लम क्या है कि हम ये जितने भी टूल्स अवेलेबल है हमारे पास, स्टार्टिंग फ्रॉम द वेबसाइट एंड ऑल, लेट मी गिव यू अ वेरी क्लियर कट माय ऑब्जर्वेशन ऑन इट, कि जब भी हम भी कोई क्लाइंट से मिलते हैं, उनकी एक ही बात होती है, उसकी जो वेबसाइट है ऐसी वेबसाइट बनानी है. सो फ्रॉम हियर ओनली वी स्टार्ट क्रिएटिंग ऑल द मिस्टेक्स. उसके बाद कहां पे होता है, वो जो सोशल मीडिया पे कर रहा है हमको वो करना है, या अभी जो सोशल मीडिया पे चल रहा है हमको वो करना है. दिस इज अ रॉन्ग मेथड फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग वी ऑल स्टार्ट टेकिंग.
सो कहीं ना कहीं अगर आप वेबसाइट की बात करो तो योर वेबसाइट इज योर ओन बेबी. वेबसाइट बिलोंग्स टू योर कंपनी. योर कंपनी हैज इट्स ओन आइडेंटिटी. काइंडली डू नॉट कंपेयर इट विथ एनी अदर कंपनी और एनी अदर वेबसाइट. तो ये आपकी जो पहली गलती है वहां से शुरू होती है, वहीं पर आप बंद कर दो. अ स्मॉल चेंज, अ स्मॉल स्टेप. सेकंड जो हम करते हैं, सोशल मीडिया पर ये करो, लाइक वी डोंट एवर थिंक अबाउट द चेंजिंग एल्गोरिदम्स ऑफ फेसबुक. वी डोंट एवर थिंक अबाउट द चेंजिंग एल्गोरिदम्स ऑफ लिंक्डइन और ट्विटर. लेकिन हमें यह पता है कि फेसबुक हम जब से यूज करना मैंने शुरू किया तब से मैंने कुछ इमेज बनाकर अपलोड की है. अब ये इमेज बनाकर मैंने अगर अपलोड कर दी है, मैं 49-50 लोगों को टैग करूंगा सूरत में या अहमदाबाद में या मे बी दिल्ली में, जितने ग्रुप्स है वहां पे जाके मैं पोस्टिंग करूंगा. दिस इज व्हाट वी बिलीव एंड दिस इज व्हाट वी आर डूइंग. बिलीव मी, जब से फेसबुक आया है शायद 2008-9-10-11 तक ये सारे नुस्खे चलते थे, बट विद द ओवर पीरियड ऑफ टाइम जिस तरीके से एल्गोरिदम चेंज आ रहे हैं, जिस तरीके से फीचर्स बदल रहे हैं, जिस तरीके से एंगेजमेंट की प्रोसेस बदल रही है, लेकिन अगर आप उसको नहीं समझ रहे हो, आप उसके साथ नहीं बदल रहे हो, सो स्लोली एंड स्टेडीली आपने देखा होगा कि यही एक्टिविटीज अब आपको कोई रिजल्ट नहीं दे रही है. जो एक्टिविटी शायद आपको 4-5 साल पहले दे रही थी रिजल्ट, अब उसने देना बंद कर दिया है और इसमें कोई गलती नहीं है. फिर लोग बोलते हैं फेसबुक इज डेड, फेसबुक मर गया है. मैं यंगस्टर्स को मिलता हूँ, अरे बोलते सर फेसबुक में क्या रखा है, अब तो इंस्टाग्राम का जमाना, हम तो इंस्टाग्राम यूज करते हैं. लेकिन भूलिए मत, ये भाई बहन ही है. ऐसा कुछ नहीं क्या मैं इंस्टाग्राम यूज करता हूँ और फेसबुक खराब हो गया. द प्रॉब्लम इज नॉट विद द फेसबुक. बिलीव मी, एनी सोशल मीडिया, यू टॉक अबाउट फेसबुक, यू टॉक अबाउट लिंक्डइन, पीछे से किसी ने लिंक्डइन के बारे में बोला था कि आई वॉन्ट टू कनेक्ट मैक्सिमम पीपल. ये सारे जितने भी प्लेटफॉर्म है ना, दे आर मूविंग वेरी स्मार्टली, बट द प्रॉब्लम इज विद द बिजनेसेस. द प्रॉब्लम इज विद द मार्केटर्स. दे आर नॉट मूविंग स्मार्टली विद ऑल दिस प्लेटफॉर्म्स. सो कहीं ना कहीं हमें जो लगता है, वाई कंसल्टिंग सो मेनी, प्रोवाइडिंग द कंसल्टेशन टू सो मेनी बिजनेसेस इन सूरत एंड आउटसाइड सूरत, जो मेरा एक कॉमन ऑब्जर्वेशन है पिछले 3-4 साल के अंदर, वो ये है कि हम थोपना चाहते हैं. हम थोपना चाहते हैं सोशल मीडिया के ऊपर, हम थोपना चाहते हैं अपने एम्प्लॉय के ऊपर जो मेरा डिजिटल मार्केटिंग मैनेज करता है, या तो हम थोपना चाहते हैं उस एजेंसी के ऊपर हु इज हेल्पिंग यू टू ग्रो. सो काइंडली डू नॉट डू इट. यू आर अ बिजनेसमैन, यू नीड टू अंडरस्टैंड योर प्रायोरिटीज. आपके लिए सिर्फ फेसबुक ही नहीं है, आपके लिए सिर्फ ट्विटर और लिंक्डइन ही नहीं है, आपके लिए सिर्फ गूगल को देखते रहना, आज मेरी वेबसाइट ऊपर आई, आज दूसरे नंबर पे चली गई, आज तीसरे पेज पे चली गई, दिस इज नॉट योर रोल. यू आर हियर टू डू द बिजनेस. यू हैव टू ग्रो योर कंपनी. लाइक ही सेड दैट आई वांट टू ग्रो माय कंपनी टू 200 करोड़ रुपीस टिल 2025. दिस इज योर गोल. लेट द बेस्ट पर्सन हैंडल इट फॉर यू. आइदर इट ही और शी कैन बी योर एम्प्लॉय और दैट कैन बी द एजेंसी. और ये मैं इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज द चेंजिंग सिनारियो इज लाइक दिस. अगर आप ये देखोगे होपिंग नंबर्स, और ये नंबर्स अभी मैं बोल रहा हूँ उसके साथ चेंज हो रहे हैं. दिस नंबर्स आर नेवर गोइंग टू बी स्टैटिक. द नंबर ऑफ यूजर्स ऑन इंटरनेट, द नंबर ऑफ यूजर्स ऑन गूगल, द काइंड ऑफ सर्च क्वेरीज दे आर एंटरिंग, द काइंड ऑफ ट्वीट्स जो हर सेकंड में आते हैं, और ऑब्वियसली आपका फेसबुक, द 2 बिलियन एक्टिव यूजर्स जो बढ़ता ही जा रहा है. अगर इतनी सारी चीजें हो रही है, दिस इज नेवर गोइंग टू बिकम पॉसिबल फॉर एनी ऑफ यू टू कीप अ ट्रैक ऑफ इट. और जब ये सारे चेंजेस आते हैं ना, ये सारे जो चेंजेस आते हैं वो बहुत डिफिकल्ट कर देते हैं हमारे लिए काम करना. यस्टरडे नाइट ओनली, कल रात की ही बात है, आई शेयर्ड वन लेटेस्ट न्यूज ऑफ ट्विटर ऑन माई सोशल मीडिया, एंड दैट वॉज वेरी यूनिक थिंग टू अंडरस्टैंड. सो ये अपडेट्स जो आते हैं एक मार्केटर के लिए बहुत जरूरी होता है कि उसको समझे, बिकॉज ऑल दिस काइंड ऑफ अपडेट्स, अब इसको इंटीग्रेट करना आपकी स्ट्रेटेजी के साथ. सो अगर मैं पहले लोगों को टैग करता था, और टैग करने से आई वॉज गेटिंग सो मेनी इंक्वायरीज, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं था कि हाँ मुझे इंक्वायरीज मिल रही है. लेकिन ये इंक्वायरीज जो मुझे मिल रही थी, धीरे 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 अगर वो कम होने लगी, तो क्या किसी ने उसके पीछे रीजन जाने की कोशिश की? नहीं, शायद वो रीजन जाने की हमने कोशिश नहीं की. अगर आप ये रीजन जाने की कोशिश करते हो, तो आपको सीधा आपको पता चलता है कि फेसबुक हैज चेंज्ड, वो बदल चुका है, आपको बदलना पड़ेगा. दिस इज नॉट गोइंग टू रिमेन सेम फॉर द रेस्ट ऑफ द लाइफ. इवन फेसबुक खास करके, इट इज शिफ्टिंग फ्रॉम द टिपिकल सोशल नेटवर्किंग साइट टू ऑगमेंटेड रियलिटी प्लेटफॉर्म, वर्चुअल रियलिटी प्लेटफॉर्म. सोशल मीडिया पूरा चेंज हो रहा है वर्चुअल रियलिटी के ऊपर.
सो अगर हम आज भी वही चीज पकड़ के बैठे हैं दैट आई एम गोइंग टू क्रिएट वन ग्रीटिंग कार्ड, ग्रीटिंग डिजाइन, आई एम गोइंग टू पोस्ट इट ऑन सोशल मीडिया एंड आई विल से हैप्पी नवरात्रि, नाउ नवरात्रि इज गोइंग टू कम फ्रॉम टुमारो, इट स्टार्टिंग फ्रॉम टुमारो, हैप्पी नवरात्रि टू एवरीवन, देन हैप्पी दिवाली, फिर गणेश विसर्जन का भी आपने ग्रीटिंग दे दिया, गणेश चतुर्थी का भी आपने ग्रीटिंग दे दिया, दिस इज व्हाट वी डू। और अगर यहाँ पे जितने भी लोग बैठे हैं आप भी ये करते हैं, राइट, करते हैं, दिस इज गुड, यू शुड डू इट, बट काइंडली डोंट स्टक एट दैट ओनली, देयर आर सो मेनी अदर थिंग्स टू डू जो कहीं ना कहीं आप लोग मिस कर रहे हो, और वो ना सिर्फ आपका फेसबुक है बट देयर आर सो मेनी अदर थिंग्स विच आर ओवर हियर, देयर आर सो मेनी थिंग्स टू डू ऑन, यू हैव टू डू ऑन वेबसाइट, you have to do on the other social networking sites, you have to do on with email, your blogging, your paid advertisements, everything. So when you talk about the marketing is a 360 degree marketing. Jiska 180 degree agar aap le lete ho, that is a traditional way of marketing, and other 180 degree you are taking, that is a digital way of marketing. So when we are talking about the 180 degree, rest of the 180 degree, jo digital marketing ke andar aata hai, to wahan pe Facebook thoda hai. Agar aap sirf Facebook ko dekhte ho, to you are limiting yourself. And that too, not optimizing the platform, you are limiting a lot. So kindly look at all these things. How many of you have your own blog? Is there any blogger? Great. We have two people, three people, four people. Okay, fine, good, great. लेकिन बाकी के दो दिल्ली से हैं। तो यहाँ के तीन हैं अगर जो सूरत से। आपकी कंपनी का ब्लॉग। Anybody with the blogs of a company? One, two. Sir, what is the frequency of your blogging? So you are writing blogs, two or three blogs per week. Piche, sir? Okay, okay. Sir, Mr. A. Okay, Saiba. Okay. Okay. So now, the frequency is confirmed. So lately now you need to see what is the theme of your blog. Right? So again, yahi galti hum kar jate hai. Today morning, when I came from my office, I was teaching LinkedIn, right? I run a course of digital marketing of 4 months. Aaj subah LinkedIn padha raha tha, wahan se seedha main yahan par aaya. So there was an explanation of the, you know, I was just mentioning that how you should create the profile and everything. So my one of the trainees, she asked, ke sir, is it necessary ke jab bhi hum LinkedIn ke upar koi description likhte hai, to second language mein likhna chahiye, first language mein nahi likhna chahiye? Like, I have 11 plus years of experience, I am the owner of the company, I have trained more than this many people. So her question was very, what I can say, relevant. Now this relevancy I need to connect over here with this question. Agar aap 5 blog likhte, agar aap 6 blog likhte, maan lijiye aap hafte mein 10 blogs bhi likhte hai. But every time if you are going to say, ke we are the seller of LED bulbs. Agar aapko bulbs chahiye, aap humare paas aaiye. We are the manufacturer of the RO water plant. If you want to buy the RO water plant, please come to us. Right? Nobody will be interested. Because you are missing one thing, and that missing one thing is the engagement. You are not engaging your people. It is purely your sales call. So somewhere we have forgot the difference between the marketing and sales. And that is the reason even if you are going for a job, or वहाँ पर भी जब आप designation देखते हो, they give you the designation of marketing executive, business development executive, relationship executive, but at the end of the day, every month you have to submit a report with the sales record. क्योंकि हमने ये पहले से ही आदत बना के रखी है कि हम marketing और sales के बीच में कोई difference रखना ही नहीं चाहिए. But believe me guys, if you are going to understand this platform very clearly and very deeply, then you will understand the importance of the marketing. And when you are talking about the marketing, marketing is never a one-time shot. बहुत सारे यहाँ पे मेरे ट्रेनीज आज बैठे हैं और मैं उनसे बार बार कहता रहता हूँ कि मार्केटिंग इज नेवर अ वन टाइम शॉट, इट्स अ प्रोसेस, मार्केटिंग इज अ प्रोसेस, इट स्टार्ट फ्रॉम समवेयर बट एंड्स नोवेयर. ठीक है, बंद कहाँ पे जाके होगा, जब आपका बिजनेस बंद हो जाएगा ना तब मार्केटिंग बंद होगा. तो अगर आप बोलते हो कि हाँ दिवाली है आज हमें इतना पैसा डाल देना, वी डोंट वॉन्ट टू डू मार्केटिंग, कम ऑन, दिवाली इज अ फेस्टिवल, सो डोंट थिंक अबाउट मार्केटिंग कि जब दिवाली है तब मार्केटिंग करना है. मार्केटिंग तो आपका 24/7 365 चलता ही रहना चाहिए. यू आर टॉकिंग अबाउट द काइंड ऑफ कैंपेन, ये आपका कैंपेन है जो दिवाली को ध्यान में रखकर आप बना रहे हो, बिकॉज यू हैव डिफाइंड टाइम पीरियड, डिफाइंड ऑब्जेक्टिव,
defined target market and defined product or service to sell during the period of Diwali. लेकिन हमारा marketing शुरू होता है दिवाली पे, जैसे दिवाली खत्म, back to pavilion, वापस वही routine काम करते रहेंगे, वही typical काम करते रहेंगे, या typically कुछ social media के ऊपर कुछ post करते रहेंगे, again कोई नया festival आए, यही सारी चीज repeat होती जाएगी. So believe me, if you are not doing marketing for 365 days, you are going to face a big problem in the coming days, in the coming years. Because the people who are right now studying in the colleges, ये जो school के बच्चे हैं, these are the people who are very much acquainted with the technology. They are going to be the customer for tomorrow. So अगर आप ये सोच के बैठ रहे हो कि 2018 में my customer, the main profile age of my customer is somewhere around 30 to 35 years of age, don't forget that जो आज जो 12 साल के हैं, 15 साल के हैं, या मान लो 10 साल के भी जो बच्चे हैं ना, वो 10-20 साल बाद वो भी उस एज पे पहुंचने वाले हैं. Those people are not going to understand the language which you are speaking today. Those people are only going to understand the language of mobile, laptop and tablet. They are only going to understand the language of internet. So this is not about today only. So sir, if you are talking about 2025, believe me, आपके customer क्या होंगे? और क्यों सिर्फ 2025 की बात करनी है? We have to think for 2030, 35 because हमारा business तब तक तो चलने वाला है, हम उससे पहले business को wind up नहीं करने वाले हैं. So जब digital marketing की बात होती है और technology की बात होती है, तो guys this is how it goes. Technology और marketing का बरसों से रिश्ता है, starting from the era of radio and then television and then internet. So when radio came, everybody started using radio for the marketing. आज भी चल रहा है FM पे हम radio सुनते हैं. Television came. Everybody started doing, और इसमें तो दिखता भी है, सिर्फ सुना ही नहीं देता. Let us do advertisement on television. पहले चलता था, कल भी चलता था, आज भी चलता है, चलने वाला है. Similarly, when internet came, the first website was developed somewhere around 91 and 92. 25 साल के अंदर internet ने पूरा situation, पूरा scenario change कर दिया है. मैं भी आज यहाँ पे हूँ, that is only because of the internet. I was connected by SMB through internet, through some social media, because it was my efforts for the last many years now, that somebody who is not known to me or somebody to whom I am not known, they got in connection with me. And that is the reason ke bhai unhone kaha ke please come and I came here. So this is how it works. Right? So, jab yehi technology aati hai, like social media and search engine optimization and the paid advertisement, everyone started adapting this. Aur uske baad kya ho jata hai? Wo technology ek regular marketing activity ho jati hai. So, अगर रेडियो नहीं गया, टीवी नहीं गया, तो इंटरनेट कहाँ से जाएगा? इंटरनेट तो पेनिट्रेट हो रहा है, थैंक्स टू द जियो काइंड ऑफ थिंग के जो आ गया है. एंड बिलीव मी, जब भी मैं अपना गूगल एनालिटिक्स हम स्टडी करते हैं, तो पिछले दो महीनों में हमने जो देखा है वो एक ही चीज देखी, और वो क्या देखी है? मैनी मैनी पीपल हु आर कमिंग ऑन माई वेबसाइट, दे आर द जियो यूजर्स. सो आई एम वेरी थैंकफुल टू जियो फॉर लॉन्चिंग दिस कॉन्सेप्ट इन द कंट्री लाइक इंडिया. एंड बिलीव मी, एक बिजनेसमैन जब इस लेवल का सोचता है, रिलायंस की बात कर रहा हूं मैं, जब वो इस लेवल का सोचता है, मतलब उसका भी यहां से आने वाले कुछ सालों तक यही आइडिया कि भाई इंटरनेट इज द फ्यूचर. सो इफ इंटरनेट इज द फ्यूचर, योर बिजनेस हैज टू बी देयर. एंड द ग्रेट कॉम्बिनेशन ऑफ टेक्नोलॉजी एंड मार्केटिंग, द बेस्ट एडवांटेज इज व्हाट, जो एक्सपोर्टर्स है वो ये है, व्हेन योर टेक्नोलॉजी एंड मार्केटिंग मिक्सेस, इट सेंड्स योर मैसेज टू द ग्लोबल लेवल. कितने लोग पेपर में ऐड कर चुके हैं आज तक? प्लीज रेज योर हैंड. लिफलेटिंग कर चुके हैं? कर चुके हैं सर. यू नो द कॉस्ट, यू नो द कॉस्ट ऑफ दिल्ली. सूरत इज नॉट बिहाइंड इन दैट. कॉस्टिंग पार्ट की बात करो, यस यहाँ पे भी बहुत कॉस्ट है. प्रॉब्लम इज दैट कि हम ये जब सारे मीडिया यूज करते हैं ना, एक बार तो पैसा डाल देते हैं, लेकिन उसके पीछे का एक मीनिंग नहीं समझते. प्रिंट मीडिया का एक नियम है कि आपको कोई भी इंसर्शन 2 से 3 बार करना पड़ेगा. यू टू हैमर एटलीस्ट फॉर 2 or 3 times. बट वॉट वी डू, हम कहीं से भी पैसा ला आकर मार्केटिंग करना ये सोच के हम लिफलेटिंग करवा देते हैं, पेपर इंसर्शंस करवा देते हैं, पेपर में ऐड भी दे देते हैं, लेकिन फिर अगर कोई कन्वर्जन नहीं होता, कॉल्स नहीं आते, तो फिर हम सोचते नहीं नहीं इसमें तो पैसा नहीं डालना है, चलो रेडियो की तरफ चलते हैं. यू विल गो टू रेडियो अगेन, वहां पर ये हो, अरे अरे नहीं यहाँ पे भी नहीं चल रहा है, तो क्या करते हैं, चलो कुछ और करते हैं, कैनोपी लगा देते हैं, वो साइकिल वाले को बुला लेते हैं, साइकिलिंग करेंगे. बट समवेयर यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग गाइस, यू हैव टू क्रिएट द ब्रांड इक्विटी एज वेल. Nobody thinks of brand equity. जब आप marketing करते हो, media selection करते हो, तो आपको brand equity के बारे में भी सोचना है. Brand equity बहुत सारे parameters से बनता है.
और यहाँ पे एक वो भी तरीका है कि जब आप ब्रांड को जिस तरीके से प्रेजेंट करते हो, एक कंज्यूमर के बिहेवियर पे वो असर करता है, कंज्यूमर के थॉट प्रोसेस पर वो असर करता है. सो वी आर सो डेस्परेट, वी आर सो डेस्परेट दैट वी वांट टू सेल द प्रोडक्ट एंड वी फॉरगेट सम टाइम कि किस तरह का मीडिया हमें लेना चाहिए और किस तरह का मीडिया हमें नहीं लेना चाहिए. तो कुछ मेरा बहुत फेवरेट चार स्लाइड में हमेशा दिखाता हूँ, जहां भी जाता हूँ दिखाता हूँ. दिस इज द कंपेरिजन बिटवीन ट्रेडिशनल एंड डिजिटल मार्केटिंग. आई मे बी रॉन्ग बट आई थिंक बहुत लोगों ने फेस किया होगा. वेन एवर यू गिव द एडवर्टाइजमेंट इन द न्यूज पेपर, द ड्यूरेशन ऑफ द न्यूज पेपर इज वॉट? 2 मिनट भी नहीं होता है. एक पेपर कम से कम 16 पेज का आता है. कितने लोग 32 मिनट तक पेपर पढ़ते हैं सुबह सुबह? कोई नहीं पढ़ता है, राइट? और जब इस तरीके से भागना होता है तो भूल ही जाइए, और रात को जाके तो फर्क पड़ता ही नहीं कि क्या न्यूज पेपर था. स्टिल वी स्पेंड लैक्स ऑफ रुपीज इन द न्यूज पेपर एड. And the same amount of rupees, if you are giving to some agency who can bring your website on the top of Google or Bing search engines, that believe me, the longevity of your result would be so great, so long. So this is one of the advantages जो मैं यहाँ पे search engine optimization जो activity है Google जैसी website के ऊपर, search engine के ऊपर आपकी website को first pages के ऊपर लाने की. Second, if you see the budget limitation, many of my clients उन्होंने एक बात हमेशा एग्री की है कि वेन एवर वी हैव सिलेक्टेड सम ट्रेडिशनल मीडिया फॉर मार्केटिंग, रिजल्ट नहीं आया ना, तो हम क्या करते हैं, हमारा बजट बढ़ा देते हैं. और बजट क्यों बढ़ाते हैं? अगर बजट नहीं बढ़ाएंगे तो हमारा ऑब्जेक्टिव पूरा नहीं होगा, ऑब्जेक्टिव पूरा नहीं होगा तो हमारा प्रॉफिट चला जाएगा. तो वी डू नॉट वॉन्ट टू मिस ऑन दैट, सो वी हैव टू इंक्रीज द बजट. बट ओवर ईयर इट इज ऑब्वियसली अ बजट फ्रेंडली एक्टिविटी. अगर आपको आधी रात को भी लगता है कि भाई मुझे अपना पैसा नहीं डालना है, मुझे जो रिजल्ट मिल रहा था मिल गया, midnight you can stop doing marketing. The control is in your hand. Third, target and missing the target and hitting the target. आप जब selection करते हो media का, आप 99% of the time, if you are not doing the BTL activity like this, 99% of time, what you do the mass marketing. You end up doing mass marketing. Whether it's a television, it's a radio, it's a newspaper ad, या तो फिर insertion कर दो. तो जो आपके घर पे भी पेपर में जो लिफलेट्स आते हैं, तो कई बार आप देखते हो कि उसके अंदर आपके काम का तो कुछ होता ही नहीं है. तो यू रिसीव दैट लिफलेट बट स्टिल यू आर नॉट द टारगेट. सो यू आर मिसिंग द टारगेट बट ओवर देयर यू हैव एन अपॉर्चुनिटी टू राइटली हिट योर टारगेट. सो आपको अगर पता है कि ये मेरा क्लाइंट है, ये मेरा ऑडियंस है, मेरा ऑडियंस का पर्सोना ये है, मेरे कस्टमर की प्रोफाइल ये है, तो बिलीव मी all the channels, all the social networking sites, all the tools, they give you this opportunity to target them. So agar miss bhi hoge to itne nahi hoge jitne aapke baki ke traditional method ke andar hote hain. And the last is analysis. Agar yahan se baitho ko main ek question ye puchunga ki sir aapko yahan ka reference kahan se mila, to aapka answer kya hoga? Facebook, WhatsApp, email, anybody else? कहीं और से मिला हो तो? नहीं मिलने के चांसेस ही नहीं है. क्यों? क्योंकि ये इवेंट ही ऑनलाइन फ्लोट हुआ है या तो फिर रेफरल गया है, राइट? एम आई राइट? ओके. लेकिन मान लीजिए अभी आप एक रेस्टोरेंट में बैठे हो, ये रेस्टोरेंट कल ही ओपन हुआ और आज आप बैठे हो, और अगर मैं पूछूं सर आपको रेफरेंस कहाँ से मिला, वो आता है ना लास्ट में एक फीडबैक फॉर्म आता है, वहाँ पर पूछा जाता है कि व्हाट इज द रेफरेंस, फ्रॉम वेयर डिड यू कम टू नो अबाउट आवर रेस्टोरेंट. फिर इसमें 4-5 ऑप्शन है, फ्रेंड्स, फैमिली, होर्डिंग्स, टीवी एड, रेडियो एड, इंटरनेट. फिर हमें भी नहीं पता होता, हम कुछ भी टिक मार्क करके आ जाते हैं. सो जो लोग रिसर्च मैथडोलॉजी को समझते हो, जो मार्केटिंग रिसर्च को समझते हो, जो थोड़ा बहुत स्टेटिस्टिक समझते हैं ना, उनके लिए बहुत समझना आसान है. द रॉन्ग डेटा ऑलवेज जनरेट द रॉन्ग आउटपुट. सो अगर आपने एनालिसिस कर दिया कि सारे रेडियो से आए हैं, चलो नेक्स्ट टाइम हम रेडियो पे ज्यादा कैंपेनिंग करेंगे. क्यों? बिकॉज वी गॉट अ वेरी गुड रिजल्ट. बिकॉज many people said that we have come here by knowing through radio. That is the wrong data, wrong input. Ab aap usko analysis karte ho, output bhi galat aayega. And as I said earlier, when you are refining your strategy, you are using the same analysis, which is telling you ke boss, ab iske baad aapko agar koi bhi marketing ka expenses karne ho, to you have to do it on radio. फिर वो गलत दिशा में आप आगे जा रहे हो, आपकी आगे की स्ट्रेटेजी भी आपको वो रिजल्ट नहीं दे पाएगी जो आप एक्सपेक्ट करते हो. बिकॉज वी ऑल बिलोंग टू द बिजनेस फ्रेटर्निटी, तो यहाँ पर मुझे ये भी बताना जरूरी है, जब भी कोई नया कंपनी शुरू होता है तो एक ही बात कहता है, सर हमारा फेसबुक पेज चालू कर दो.
होता है, मतलब ये क्या हो गया कि फेसबुक पेज ना हुआ आपका बिजनेस की आइडेंटिटी हो गई. वी आर गोइंग रॉन्ग. यू डू नॉट नीड टू गो फ्रॉम सोशल मीडिया एंड देन टू योर बिजनेस. दिस इज हाउ यू हैव टू मूव. फर्स्ट लेट योर बिजनेस स्ट्रेटेजी वेरी क्लियर. और इसके लिए एक वर्ड होता है बिजनेस मॉडल. ठीक है, तो बहुत लोगों को ये पता होता है बिजनेस मॉडल क्या होता है. फर्स्ट कन्फर्म योर बिजनेस मॉडल. आपका बिजनेस मॉडल, आपकी बिजनेस स्ट्रेटेजी, ये आपको कन्फर्म होनी बहुत जरूरी है. आफ्टर कन्फर्मिंग द बिजनेस स्ट्रेटेजी एंड द मॉडल, देन यू गो टू ऑल द मैनेजमेंट फंक्शंस. तो दोज हु बिलोंग्स टू द मैनेजमेंट, आपको पता है कि मार्केटिंग होता है, फिनेंस होता है, ह्यूमन रिसोर्स होता है, ऑपरेशंस होता है. तो ये सारे जो अलग अलग एवेन्यूज है मैनेजमेंट के, उसको एक एक करके पकड़ो और उसमें एक पे फोकस करो, मार्केटिंग. Now when you're focused on the marketing, now comes your digital marketing. अगर मेरा marketing का budget इतना है, तो मेरा digital marketing का budget कितना होगा? और उसके अंदर अब Facebook का क्या होगा, Twitter का क्या होगा, Google Plus का क्या होगा, SEO का क्या होगा, then you will come to know कि आप यहाँ से आगे किस तरीके से बढ़ने वाले हैं. Right? 10 out of 10. Whenever I have met any prospective buyer, my first question is always the same. Sir, what is your marketing strategy? They don't have any answer. Sir, what is your budget? They don't have any answer. If I ask that how you are going to proceed ahead, they don't have any answer. ठीक है? So this is you need to understand and this is how you should move ahead. Yes. I think finally I need to show you some benefits. These are a very quickly go through benefits which I need to tell. First of all, if you are using digital marketing along with your company or your organization, the first benefit you will have is the connecting with the stakeholders. देखो यहाँ पे मैंने जानबूझ के customers नहीं लिखा, मैंने क्या लिखा? Stakeholders. चलो, आप लोग जो marketing करते हो, किसको target करते हो? Are you sure? Absolutely. You are not targeting customer, you are targeting potential customers, right? तो देखो हम बोलते ही गलत है. कस्टमर तो यार जो आपको पैसा देके बैठा है, अब आपको उसको टारगेट नहीं करना है. सर आप में से कौन आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर के लिए कुछ करता है? एक CRM बना दिया होगा, राइट? CRM सॉफ्टवेयर खरीद लिया होगा, कोई टेलीकॉलर बिठा दी होगी जो टेलीकॉल करती हो, सर कुछ प्रॉब्लम है या नहीं है. यू हैव ऑल द प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल ऑन इंटरनेट, व्हाई यू आर नॉट यूजिंग इट? यू हैव ऑल दिस. ठीक है, तो जब स्टेक होल्डर्स की बात करता हूं, मैं सिर्फ पोटेंशियल बायर या पोटेंशियल कस्टमर्स की बात नहीं कर रहा हूं. आई एम टॉकिंग अबाउट योर पास्ट कस्टमर्स, योर टू बी कस्टमर्स, योर सस्पेक्ट्स, योर प्रोस्पेक्ट्स, योर सप्लायर्स, योर एम्प्लॉयज. आई एम टॉकिंग अबाउट एवरीवन. काइंडली यूज इट फॉर देम. प्लीज सेल्स पिचिंग करना बंद कीजिए. अगर आप सिर्फ सेल्स का पिचिंग करोगे तो कोई भी उब जाएगा. अगर मैं यहाँ पे 20 मिनट आके बोलूँ आई एम द ओनर ऑफ iVIPANAN डिजिटल मार्केटिंग सर्विसेज, आप प्लीज मेरे पास आइए, आई एम द ओनर ऑफ, आप चले जाओगे यहाँ से. आई शुडंट डू दैट, राइट? सो यू हैव टू एंगेज, दिस इज फर्स्ट थिंग. एक्सपेंड रीच, यू नीड टू एक्सपेंड योर रीच, कीप एक्सपेंडिंग. सो काइंडली डू नॉट लिमिट योर सेल्फ. आप सीमित लोगों तक मत रहिए. तो यही होता है ना, जब भी आपका पेज बना दिया सोशल मीडिया पे, लोगों को इन्वाइट कर दिया, प्लीज लाइक माई पेज, प्लीज लाइक माई पेज, फिर WhatsApp पे करते प्लीज लाइक माई पेज, मतलब आप किसको अप्रोच कर रहे हो? इनर सर्कल को. सो दिस इज अनदर मिस्टेक व्हाट वी ऑलवेज मेक. वी ऑलवेज एंड ऑलवेज फोकस ऑन द इनर सर्कल. इनर सर्कल कैन बी योर कस्टमर विदाउट हैविंग योर सोशल मीडिया आइडेंटिटी, विदाउट हैविंग योर डिजिटल मार्केटिंग आइडेंटिटी. यू नीड टू रीच टू द आउटर सर्कल, द सर्कल जो आपसे कोई कनेक्शन नहीं रखता है. अगर ये रीच आप वहां तक बढ़ा पाओगे, देन योर बिजनेस इज गोइंग टू ग्रो. अ विंडो टू लुक इनसाइड द कंपनीज कल्चर. मुझे यहाँ से जाने से पहले, इफ यू वॉन्ट आई कैन एनालाइज, आई कैन डू ऑडिट ऑफ योर एनी ऑफ द प्लेटफॉर्म्स, यू जस्ट राइट डाउन द नेम ऑफ योर कंपनी. इट कैन बी फेसबुक पेज, लिंक्डइन, एक पेपर पे लिख के मुझे दे देना. आई विल सेंड यू द रिपोर्ट, और उस रिपोर्ट में मैं आपको पक्का बताऊंगा कि यह चीज बहुत बड़ी मिसिंग होगी. यू मस्ट बी नॉट शोइंग द कंपनीज कल्चर. यू हैव टू शो दैट, यू हैव टू शो द कल्चर. दिस इज द कल्चर ऑफ माई कंपनी. जैसे गूगल, गूगल क्या करता है? गूगल की कल्चर की बात हर जगह पे चलती है. अगर आप किसी भी फ्रेशर को बोलोगे सर आपको कहाँ जॉब करना है, आई वॉन्ट टू डू अ जॉब इन गूगल, इट इज अ ड्रीम जॉब. नॉट बिकॉज दे आर पेइंग अ गुड अमाउंट ऑफ सैलरी, बट ओनली रीजन इज दे हैव द काइंड ऑफ कल्चर, राइट? सो यू नीड टू फोकस ऑन योर कल्चर एज वेल. CRM, आई ऑलरेडी मेंशन दैट योर कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट शुड मूव नाउ फ्रॉम टेलीफोन और मे बी SMSs. नाउ यू हैव टू मूव ऑन दी सोशल मीडिया. इंडस्ट्री कनेक्शन, काइंडली डू इंडस्ट्री कनेक्शन.
ये मेरा कॉम्पिटिटर है उससे मैं कैसे कनेक्ट हो सकता हूँ, दोज वर द डेज, भूल जाइए उसको. यू हैव टू कनेक्ट विद योर इंडस्ट्री पीपल, यू हैव टू कनेक्ट विद द पीपल हु आर कंसिडर्ड टू बी जायंट इन योर इंडस्ट्री. वाई नॉट टू कनेक्ट, वहाँ से भी आप बहुत कुछ सीखेंगे. करिए, वहाँ से आइडियाज लीजिए, उसको इम्प्लीमेंट कीजिए अपने बिजनेस से. देर इज नो हार्म डूइंग दैट. कीपिंग द इंटरेस्ट, काइंडली कीप द इंटरेस्ट ऑफ योर ऑडियंसेस. अगर आपके पास 50,000 भी फेसबुक के ऊपर लाइक है, बिलीव मी, मैं आपको ऑडिट रिपोर्ट में बताऊंगा कि आपका एक भी कन्वर्जन नहीं होता होगा, ठीक है. और उसका एक रेशियो भी मैं आपको समझाऊंगा जो देखकर आपकी आंखें फट जाएगी कि ये रेशियो है और आप क्या सोच रहे थे. हैविंग पीपल लाइकिंग योर फेसबुक पेज इज एज गुड एज विजिटिंग वीआर मॉल ऑन द संडे, ठीक है. वीआर मॉल गए, घूम फिर के बाहर आ गए और हमें बाहर से लगता है इतने सारे ट्रैफिक है, इतना सारा पार्किंग है, मतलब वहां तो चांदी ही चांदी है. ऐसा कुछ नहीं होता, वो गए देख के निकल गए, ठीक है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपको वहां पर इंटरेस्ट नहीं आया, या इंटरेस्ट आया तो पैसा नहीं लगा. तो कोई भी रीजन हो सकता है. दिस इज हाउ यू नीड टू फोकस ऑन. ओके फाइन, इफ यू हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क मी. आई हैड टू कट शॉर्ट माय सेशन, बट स्टिल इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज. इफ यू डोंट हैव एनी क्वेश्चन यू कैन डेफिनेटली कनेक्ट विथ मी. आई एम अवेलेबल ऑन ऑलमोस्ट एवरी सोशल मीडिया. You can connect with me over there, and if you want to give me the SMS, you can note down my mobile number also. This is my personal mobile number that you can definitely do. Okay, as Bhavin bhai said, question aate hai to samajh mein aaya bhi hoga, samajh mein nahi bhi aaya hoga. But main yahan pe koi aapko question puchhwane ke liye nahi aaya tha. I just wanted to, wo mujhe ek spark create karna tha bas, aur kuch nahi karna tha. अगर ये स्पार्क क्रिएट हो गया होगा आपके दिमाग में, तो लंच के टाइम पे आप सोचना, इफ आई एम अवेलेबल यू कैन मीट मी पर्सनली. थैंक यू सो मच.